محمد و آل محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للعاصين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا بالقاسم محمد. المعصومين الحر الميامين من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين يا رب العالمين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صلوات بالمحمد وعلى محمد. پروردگار عالم نے اپنی قسم قسم اور طرح طرح کی مخلوقات کو خلق فرمایا، اور ان تمام مخلوقات میں جو تمام مخلوقات سے افضل ترین جس کو درجہ دیا وہ انسان ہے. یہی وجہ ہے کہ ہر مخلوق اپنے ایک پیمانے اور ایک معیار تک آنے کے بعد اس کی اپنی حدوں کو سمجھ کر کے وہیں پر رک جاتی ہیں، یا یہ کہ اس کو روک دیا جاتا ہے. لیکن انسان ہر مخلوق کی زندگی میں ٹانگ لڑاتا رہتا ہے، یہ سب کو نچاتا رہتا ہے. وہ بڑا جسے والا ہاتھی ہو، وہ خونخوار شیر ہو، یہ سب انسان سے ڈرتے ہیں. اور انسان کے اندر اللہ نے ایک جوہر بھی ایسا دیا ہے، لیکن یہ جوہر انسان اگر اس کو استعمال کرتا ہے انسان، تب پھر وہ والی بات نہیں ہے کہ درندے اور جانور اسے اس کے خوف، اس کے ڈر اور اس کی دہشت کی وجہ سے ڈرے اسے، بلکہ انسان کی وہ انسیت یا اس کا وہ انس، اس کی وہ محبت جس سے یہ انسان بنا ہے، وہی انس سے انسان، اسی انسیت اور اسی انس کے تحت، جیسے ہم انبیاء کے یا ائمہ اہل الصلاۃ والسلام کی آپ دیکھتے ہیں کہ مثلا کل ولادت ہے یہ انشاءاللہ گیارہویں امام کی، اور دسویں امام سے بھی اور گیارہویں امام سے، دونوں امام سے منصوبے، اگرچہ اور ائمہ کے یہاں بھی مختلف طریقے سے ایسے واقعات آپ کو مل جائیں گے، مگر دسویں اور گیارہویں امام کا واقعہ تقریباً ایک جیسا ہے. بھائی تھوڑے سے الفاظ کے رد و بدل یا کم و بیش کے ساتھ جو ہے وہ واقعہ ایک جیسا ہے. یوں کہیے کہ دسویں امام کو بھی درندوں میں ڈالا گیا تھا، گیارہویں امام کو بھی ڈالا گیا تھا، ہوا کیا نتیجہ؟ مگر دیکھیے، ڈالنے والے کا مقصد جو بھی رہا ہو، وہ دنیا جانتی ہے کہ مقصد کیا تھا. اتنے بھلے اور اچھے بھی نہیں تھے، اتنا تو سب دنیا جانتی ہے نا. تو وہ ان کا مقصد جو بھی رہا ہو، لیکن ہوا کیا؟ بھائی یہی نتیجہ ہے کہ دونوں امام کے واقعے میں یہ بالکل سمپل سی اور بالکل ایک جیسی بات ہے کہ جب انہوں نے یہ دیکھا کہ اب تو وہ چبا گئے ہوں گے، انہیں ختم کر دیا ہوگا، چیر پھاڑ ڈالا ہوگا، اب ان کا وجود ختم ہو گیا، وہ تو ختم ہو گئے،
तो अब ये देखने आए जांच पड़ताल की, तो पता चला चीर फाड़ने की तो कोई बात, ये खराश तक नहीं आई। या मामला क्या हुआ का, जब देखा गया तो इमाम तो दरमियान में इबादत खुदा कर रहे थे और वो चारों तरफ दरिंदे अपने आराम से बैठे इमाम को तक रहे थे, गोया के रूए मुनव्वरे इमाम की जियारत कर रहे थे और इमाम इत्मीनान से इबादत खुदा में मसरूफ है। ये क्या चीज थी? देखिए, अगर खौफ के तहत ये लोग होते तो इमाम के करीब तो कम से कम नहीं बैठते। शिकारी बंदूक चलाता है, जाल डालता है, तो वो अपनी पूरी कोशिश करते हैं जानवर कि हम किसी तरह से निकल जाए। यहां तक कि हाथी को भी अगर गोली मारी जाती है, वो तो चंद कदम चल के वो आवाज निकाल के अपने ग्रुप को बुला के ये तमाम चीजें जो कर रहा है वो क्या कर रहा है, वो यही कोशिश कर रहा है कि हम निकले भाई यहां से, ये मुसीबत से छुटकारा हो जाए और हम जालिम को पहचान वाले कातिल को पहचान वाले कि ये है, ये वो कोशिश करता है। लेकिन कोई भी जानवर मार खाने के बाद शिकारी के करीब नहीं चला जाता है। लेकिन यहां मामला बिल्कुल उल्टा है। यहां वो दरिंदे सही, वो जंगली जानवर सही, फाड़ खाने वाले जानवर सही, लेकिन बड़े इत्मीनान से, जैसे लगे तो पालतू है, हालांकि पालतू थे, लेकिन इमाम के ना बिल्कुल इत्मीनान से बैठे हुए, एकदम शांति से, न उन्हें कोई खौफ है न डर है। तो यहां भी तो इमाम एक इंसान है और इंसान के चारों तरफ दरिंदे बैठे हुए हैं और सुकून से बैठे हैं। ये सुकून और इत्मीनान जानवरों का बतला रहा है कि उन्हें डराया नहीं गया है, बल्कि इंसान ने अपनी उनसियत के जरिए से, अपनी मोहब्बत के जरिए से, अपने प्यार के जरिए से उन्हें अपना बना लिया। असल इंसान का जौहर यह है कि जहां उसे जिसको कहा जाए बल का नहीं बल्कि कल का जो है वो जोर लगाना पड़ता है, यानी ताकत का इस्तेमाल नहीं बल्कि अक्ल का इस्तेमाल करना पड़ता है, और यही जौहर इंसान है। तो अलग अलग तरह से हत्ता कि औलिया खुदा के यहां भी ऐसे वाकयात मिल जाएंगे। कुरान भी यही कहता है जो आयत हमने पेश की के वो लोग के जिन लोगों ने कहा है कि रब्बुन अल्लाह, अल्लाह जो है वो हमारा रब है, अल्लाह हमारा पालने वाला है, अल्लाह ने हमें पाला है, कोई नहीं है हमारी परवरिश में, अल्लाह है। सुमस्तकामू, ये मरहला है असल मामला। और अल्लाह हमारा रब है ये कहने के बाद सुमस्तकामू, उसके ऊपर साबित कदम रहते हैं, मजबूती से डटे रहते हैं। अब आप हालात हाजरा को अगर नजर में रखिए और सिर्फ सुनते जाइए, तो अगर जिन लोगों ने कहा कि अल्लाह हमारा रब है सुमस्तकामू, फिर उसके ऊपर इस्तेकामत और उसके बाद मजबूती से डटे हुए हैं, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, तो न उनके ऊपर खौफ तारी होता है और न वो रंजीदा खातिर होते हैं, वो गमगीन नहीं होते, वो दिलगिर नहीं होते, वो डरते नहीं है, वो खौफ नहीं खाते, वो खौफ में नहीं जीते, इसलिए कि उनको सिर्फ अपने रब का डर है जो सबसे भयानक और सबसे बड़ा डर होता है। क्योंकि वो उसके कायल है, लिहाजा सारी दुनिया का डर एक तरफ, ये अपनी हिम्मत से खौफ खुदा को मद्देनजर रखते हुए, खशियत रब्बानी को मद्देनजर रखते हुए जमाना का मुकाबला करते हैं। अब ये बात बताने की जरूरत नहीं कि फी जमाना जिसमें हम जी रहे हैं, ये जो अभी हालात हाजरा चल रहे हैं, ये बिल्कुल इसकी तावील आपको नजर आएगी। कहते हैं कि कुरान की कोई भी आयत किसी भी एक जमाने के लिए मखसूस नहीं है, जमाना करवटें लेता रहता है, हालात बदलते रहते हैं, मवाके आते रहते हैं और उसके तहत जो है वो हालात भी बदलते रहते हैं। लेकिन जैसे हालात पे, जैसे इंसानों से आमाल सामने आते हैं, वह आयत आके फिट हो जाती है। अब चाहे आप काफिर मुशरिकीन को देखिए, चाहे मोमिनीन और मुस्लिमीन को देखिए,
ये ठीक हो जाता है। लेकिन कुरान कहता है कि हाँ, सबसे पहला मसला ये है कि इंसान ये कहे कि अल्लाह हमारा रब है, हमको कोई नहीं पालता है। आप देख लीजिए दुनिया की जितनी भी ताकत है, ये समझ रही है कि फला की वजह से हमारी मईशत या हमारा इकोनॉमिक सिस्टम चल रहा है। वो दपक के बैठ जाते हैं जब भी खौफ होता है, थोड़ी सी आंख दिखाए वो थरथराने लगते हैं। क्यों? इसलिए कि असल में इनके ये लकलकाए लेसा नहीं है, जबान के अल्फाज सिर्फ हैं, अल्लाह हमारा रब, अल्लाह हमारा रब, अल्लाह अल्लाह करते हैं। लेकिन सुम्मत तकामू की मंजिल पे ये अभी नहीं आए कि अल्लाह को रब कहने के बाद उसके ऊपर डटे रहें, उसके पर मजबूती से कायम रहे, उसके ऊपर इस्तेकामत इख्तियार करें, उसके पर हमेशा बाकी बरकरार रहे, ये मरहला उनके या नहीं। इसलिए ये खौफजदा भी होते हैं और इनको रंज और गम भी मारे डालता है। कितने तो बगैर अटैक के और हमले हुए मर जाते हैं, कुछ इखलाक और किरदार से मरते हैं, कुछ इकोनॉमिक से मरते हैं, कुछ जहनी दबाव में मर जाते हैं, और कुछ लोगों की गालियां और लानते कर खा के जो है मर जाते हैं। मरते तो बहरहाल है, ये मसला यही है कि ये लोग अल्लाह को भले अपना रब कहा हो, लेकिन असल बात यह है कि इसके पर अभी मजबूती से कायम नहीं है, मतलब दिल से नहीं माना है। अभी उनके यहां यूं कहा जाए कि ये चीज है जरूर, लेकिन ईमान के तौर पे अभी इन्होंने इसको कबूल नहीं किया है और इसके ऊपर अभी उनको यकीन नहीं है। जिस दिन यकीन हो जाएगा, उस दिन इंसानियत समझ लेगा कि हकीकत में इसका पावर क्या होता है। और बहरहाल ये जमाना, ये हालात, ये वक्त हमको कहां तक ले जाएगा। अभी चूंकि बहुत लेट हमको मैसेज मिला है कि दर्श जो है वो हमको करना है, इसलिए हम कोई खास तैयारी तो नहीं कर सकते। जो तैयारी थी उसी को हम जोड़ रहे हैं कि अब जाहिर सी बात है अगर हम कुरान का लें तो फिर बहुत ज्यादा ख्यालात करने पड़ते हैं, बहुत सारा ध्यान रखना पड़ता है, लिहाज रखना पड़ता है, और वो बहरहाल कुरान कुरान, इसमें तो हम एक बात भी अपनी जोड़ नहीं सकते हैं, कुरान कुरान। लेकिन फिर भी कुछ ऐसी चीजें थी कि जिसके ऊपर हमने काम किया हुआ था, तो सोचे बात यहीं से शुरू हो जाए। और वो आधा वक्त तो तकरीबन चला भी गया है, आधे ज्यादा चला गया, 20 मिनट हो गया, यानी 15 मिनट से तो बात चल गया। बहरहाल कहने मकसद ये कि ठीक है, अगर इंसान का ईमान अल्लाह के ऊपर है और अल्लाह ही को अपना परवरदिगार या अपना रब समझ रहा है, तो अब ये कितनी ठोकरें आखिर खाएगा, कितना इम्तिहान देना। अच्छा, एक तो ये है, दूसरा ये कि अगर ये इम्तिहान दे रहा है तो इसके इसका कोई सहारा भी है कि नहीं, बस खाली इम्तिहान देते जाओ, बनना और होना कुछ नहीं है। अगर अल्लाह को रब मान के उसके ऊपर ईमान रखें तो उसका नतीजा या ये कहा जाए कि उसका फायदा भी तो कुछ मिलना चाहिए, बेनिफिट भी तो होना चाहिए। तो आखिर मोमिनीन या मुस्लिमीन कहां तक ये जमाना इनको ले जाएगा, दौड़ाएगा, और ये पीछे दौड़ते रहें। तो एक बात मैं बारह कहता हूं, और ये बात कहने की जरूरत नहीं मोमिनीन को कि कम से कम आप तमाम ही लोग ये जानते हैं कि जब ये जुमला जो है वो इसलिए भी मैं कहता हूं कि गौर कीजिए कि आखिर जब जमाना ऐसा है और मोमिनीन मुसलमान मुस्लिमीन को जो है इसके यानी खुदा के रुबूबियत पे ईमान लाना ही है, तो कितना कहां तक जाना है। तो ये अब जो मैं जुमला कहता हूं वो ये है कि अल्लाह का शुक्र है कि हम कुरान के साथ साथ वारिसान कुरान अहले बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता है, जिन्होंने हमें न अकेला छोड़ा है न अधूरा छोड़ा है। ये मैं अक्सर कहता हूं, इस पे हम जितना फख्र करें, जितना गर्व करें, इतना कम है कि अहले बैत ने ना हमें अधूरा छोड़ा है न कभी अकेला छोड़ा है। हालात कुछ भी हो, अहले बैत की तालीमात उन हालात से निपटने के लिए मौजूद है। हम ये कह सकते हैं कि हम नहीं पहुंच सके तालीमात तक,
या दूसरे लफ्जों में हम नहीं समझ सके उन रिवायात या उन तालीमात अहले बैत को, लेकिन अहले बैत ने तो पूरा चैप्टर हमारे सामने रखा है, तुम्हें क्या करना है। इसी के तहत बहुत मेरे मौजू के तहत चलने वाली आजकल की बहस, जहां कहीं भी मसरूफ हूं मैं, तो वो यह है कि भाई जमाना चाहे कैसा भी हो, कितना भी आगे बढ़ जाए, हमें कितना भी घुमाने की और परेशान करने की कोशिश करे, लेकिन हमारे पास लाए अमल है, उससे निपटने का सिस्टम और उसका निजाम हमारे पास मौजूद है। ऐसे ही नहीं कि एक सलावत दे मोहम्मद वाले कि दुनिया जितनी भी हमको जो है वो घुमाएगी फिराएगी, हम घूमते फिरते रहेंगे, जितनी नचाएगी नाचते रहेंगे, नहीं, बल्कि लाए अमल अहले बैत अली मुसलातो सलाम की तरफ से परफेक्ट हमारे पास है। और ये भी नहीं है कि वो आज का है कि भाई चलो हम तैयार करेंगे, भी लॉन्च करने में देर लगेगी, ऐसा नहीं है। वो लॉन्चर पे लॉन्च किया हुआ तैयार है, हमें सिर्फ बटन ही दबाना है, मगर कम से कम खबर तो हो, पता तो हो, मालूमात तो हो कि इतने सारे बटन में से कौन सा है जो दबाना है, और वो भी किस वक्त कौन सा बटन। बस इतना है, इसी बटन की मालूमात तालीमात अहले बैत से अगर हम ले लें तो फिर दुनिया में ना हम हिचकिचाएंगे, बल्कि जालिम हमारे सामने जो है घुटने टेक देगा। अब मैं जो कह रहा हूं कि ये भी कोई मतलब अभी नया नहीं है, मतलब अभी बाद इमाम की तरफ से कोई हमारे पास नहीं आ गया है कि चलो अब ये जमाना ऐसा आ गया भाई अब ये लो, नहीं, ऐसे जमाने तो न जाने मोमिनीन के ऊपर कितने बार गुजर चुके हैं, ऐसे अदवार कितने आए, इतने दौर ऐसे कितनी बार आए, ऐसे जालिम कितने गुजर गए। अभी तो कुछ भी नहीं है, कितना भी करके अपने को कम से कम इंसान तो समझ रहे हैं, या तो ऐसे भी गुजरे जो इंसान भी नहीं समझते थे, डायरेक्ट खुदा ही जानते थे अपने को, हमने तो ऐसों का सामना किया है। तो बहरहाल ये कोई नई बात नहीं है, जमाने के हालात हमारे सामने आए तो शायद हमको नई बात लगेगी, क्योंकि हम किताब इतनी ज्यादा पढ़ते नहीं, हम मालूमात रखते नहीं, हमें दुनिया की कोई जानकारी नहीं है, अगर कि दुनिया में रचे पसे हैं हम, लेकिन फिर भी दुनिया के हवाले से हम कुछ नहीं जानते। आज सुबह से लेके अभी ये शाम को 6-10 बजे तक के हालात क्या दुनिया में रूनुमा हुए, हम में से कितने लोग जानते, मतलब फिलिस्तीन में भी क्या हो गया, अभी लेबनान में क्या चल रहा है, अभी कमबख्त इसराइल क्या कर रहा है, अभी अमेरिका की क्या तैयारियां हैं। अभी इस 10-12 घंटे की रिपोर्ट अगर हम अपने से खुद से मांगे तो हमारे पास नहीं है। इतना कुछ होना है, हमारी इतनी अजीम शख्सियतें अपनी कुर्बानियां पेश कर रही हैं। यूं कहा जाए कि ये दुनिया में फिर से करबला सज रही है, बल्कि सज चुकी, मगर अभी भी हम उस करबला के सिपाही नहीं बने, हमें कुछ पता ही नहीं। कहीं ऐसा ना हो कि जैसे इमाम हुसैन जब मदीना से निकले और रास्तों में गांव और या बस्तियों से निकले तो जिन लोगों ने खुतूत भेज भेज के इमाम को बारहा कहा था कि मौला हम आपके ऊपर कुर्बान, हमारी जान माल हमारे माँ बाप, मगर जब इमाम उनके यहां पहुंचे कहा चलो वक्त आ गया है, जान भी माल भी औलाद भी सब कुर्बान करने का, मौला क्या करे अभी तो गेहूं खेत में पड़ा हुआ है, जरा काट ले फसल एकदम तैयार है, जाये हो जाएगी सब। और उसके बाद जब कुछ न हुआ और देखा कि कोई चारा कार नहीं है, मौला ऐसा कीजिए हमारे पास इतने बेहतरीन बहादुर हैं, पहलवान हैं, आप जितने चाहिए ले जाइए, 30-40 आपको जितने चाहिए आप ले जाइए, और अरबी नस्ल के बेहतरीन घोड़े हमारे अस्तबल में से जो चाहिए आप ले जाइए, अभी हमको छोड़ दीजिए, ये सब तो हम दे रहे हैं आपको। इमाम ने कहा तुम चलोगे या नहीं,
तुमने कहा था जान माल सब आप पे कुर्बान, आओ कुर्बान करने का वक्त आ गया, और अगर एक बार मैं तुम्हारे पास से निकल गया तो फिर वो वक्त आने वाला वही हुआ। अब फिर वो सर फूट रहे हैं, मार दीवानों से टकरा रहे, टकराव अब यही किस्मत में है। फर्जंद रसूल खुद आए थे और जानते उसके बाद जिस खेत की फसल लेने के लोग सोच रहे थे तो उसका दाना भी नहीं पा सके लोग, पूरा कत्ल हुसैन हो गया था मुल्क रह के ऊपर उसका सौदा, क्या पाया? इमाम समझा रहे थे नहीं समझा। तो अहले बैत अलैहिस्सलाम ने ना हमने अकेला छोड़ा है ना अधूरा छोड़ा है, रिवायत बहुत बड़ी थी, टाइम बिल्कुल खत्म हो गया, मैं आपको सिर्फ रिवायत तक अभी ला सका हूं, रिवायत का तो कोई अल्फाज हमने पढ़े ही नहीं है। मगर खैर ज़ुहूर इमाम अलैहिस्सलाम इमाम ज़मान अज़्ज़लल्लाहु ताला फ़र्जहु शरीफ के हवाले से जो बात थी वो हम असल में रिवायत पूरी पेश करना चाह रहे थे, और वो ये थी कि फी ज़माना ये जो हालात हमारे सामने रूनुमा हो रहे हैं, हमारे सामने आ रहे हैं, तो निपटने का साजो सामान हमारे पास क्या है? क्या ऐसा भी जरूरी है कि हम जहां पे मसलन जंग हो रही है वहीं जाएं? हम तभी ये हो सकता है, या कुछ और भी ज़राए हैं कि जिसके जरिए से हम डायरेक्ट न सही इनडायरेक्ट इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं, उसमें शामिल हो सकते हैं, उसमें अपनी भर्ती करवा सकते हैं? तो ज़ुहूर इमाम के पहले के जो रिवायात हैं उन रिवायतों में जैसा कि मोमिन जानते हैं कि दो किस्म की जो अलामात दिखाई गई हैं बताई गई हैं, एक वो है जो हतमी है, एक है वो है जो गैर हतमी है। तो हतमी जो है वो तो खैर कोई ज़्यादा नहीं है, पाँच छः ज़्यादा सात जो है वो हैं, और उसके बाद जो गैर हतमी है उसमें सारी डिटेल्स पूरी ज़माने की आप, वैसे तो गुजराती में भी एक दो किताब नजरों से हमारी गुजरी अलामात ज़ुहूर इमाम करके भी खुद एक है, अब पता नहीं मोमिन के पास वो है कि नहीं है, लेकिन मैंने कुंभारवाड़ा में जो है वो जो सिराने आती है दरिया डूब करने वाली किताब है इसमें से पांच छह निकाली थी, इसलिए मुझे पता है कि उस मोमिन के पास कहीं ना कहीं मतलब गुजराती में छप चुकी है, ये तय बात है। तो उसमें भी अच्छी खासी अलामत लगभग 64-65 निशानियां बताई हैं कि इमाम जब ज़ुहूर करेंगे तो उससे पहले हालात जमाने के कैसे होंगे। उन जमाने तो वो रिवायात भी बहुत छोटी भी हैं, बहुत बड़ी बड़ी भी हैं। तो उन बड़ी रिवायतों में से एक है रिवायत मेराज, इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है का जो पूरा सफर मेराज है वो इब्ने अब्बास जो है बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैं खुदावंद आलम मुझे मेराज में ले गया तो मैंने एक आवाज सुनी, ए मोहम्मद, मैंने कहा ए खुदाए अजमत लब्बैक, उस वक्त मुझ पर वही हुई कि ए मोहम्मद फरिश्तों ने किस चीज पे निजा किया है? मैंने कहा परवरदिगार मुझे इल्म नहीं है। खुदा ने कहा ए मोहम्मद तुम में इंसानों में किसी को अपना वजीर भाई और अपने बाद वसी मुंतखब किया है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुदावंद आलम ने फरमाया, पैगम्बर इस्लाम ने फरमाया नहीं। तो परवरदिगार आलम ने कहा अच्छा किसको बनाएंगे? तो कहा परवरदिगार तू ही बता दे। तो फरमाया कि जो इंसानों में सबसे बेहतर हो हर लिहाज से, जो इंसान, अब ये मैं मुख्तसर कर रहा हूं, कि सबसे बेहतर हो, सबसे आला किसी भी फील्ड में, किसी भी मैदान में, किसी भी मरहले में वो किसी से कम ना हो, ऐसे को वजीर बनाओ। तो पैगंबर ने फरमाया यार खुदावंद आए तो बिल्कुल ऐसा ही होगा। तो खुदावंद आलम ने फरमाया कि हाँ ऐसे ही का इंतखाब करो और उसी को अपना वारिस बनाओ, और कयामत के दिन तुम्हारा लेवाए हम्द उसके हाथ में होगा, वो कायनात में सबसे ज्यादा अरफाओ आला और अफजल होगा, और वही साकी कौसर होगा, वही तुम्हारा भाई होगा, वही तुम्हारा वसी होगा, अरे मोहम्मद वो कोई और नहीं अली इब्ने अभी तालिब अली सलातो सलाम।
صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اس کے بعد پیغمبر نے خداوند عالم نے کہا کہ پیغمبر اور سنو کہ اگر کوئی بھی اس کے خلاف ہوگا تو وہ میرے عذاب کا حقدار بنے گا, اور جو اس کی پیروی کرے گا, یعنی رسول اللہ جس کو اپنا وصی بنائے, اور پروردگار عالم نے کہا وہ علی ابن ابی طالب ہیں, تو کہا جو بھی اس کا مخالف ہوگا وہ میرے عذاب کا مستحق ہوگا, اور جو اس کے اوپر ایمان لائے گا اس کو میں جنت میں داخل کروں گا, اگر وہ داخل نہ ہوگا اور خود بھی انکار کرے گا تو بھی میں اس کو جنت میں لے جاؤں گا. ایسے تو جیالے کون ہوں گے کہ کہا کہ جنت میں چلو, کہیں گے نہیں نہیں ہم کو جانے کی ضرورت نہیں. لیکن ایک روایت کا ہلکا سا, تقریباً کچھ دنوں کے بعد وہ دن آنے والا ہے ایام فاطمیہ, وہ شہزادی کی وہ روایت ہے کہ جب آپ کو سب سے پہلے آپ داخل ہوں گی جنت میں, لیکن دروازے پہ جا کے رک گئی تو پروردگار نے کہا کہ اے میری کنیز خاص آپ کیوں یہاں رک گئیں؟ تو کہا خدا بندہ میں چاہتی ہوں کہ اس بحشر میں میری بھی عظمت لوگوں کو پتہ چلے. تو کہا کیا ہے؟ کہا میں چاہتی ہوں کہ میرے چاہنے والے جو جنت میں چلے جائیں. تو کہا اچھا ٹھیک ہے, محشر پہ آپ نظر کیجئے اور جو آپ کا ہو اس کو آپ لے کے چلے جائیے. جب ان سب کو چنا اور داخل جنت ہونے کی بات آئی تو وہ لوگ دروازے پہ رک گئے. کہا خدا جب ہماری بیوی اور شہزادی کا یہ مرتبہ ہے تو ہمارا بھی تو کچھ ہے, ہم بھی تو لوگوں کو دکھائے, ایسے ہی نہیں ہم نے تکلیف سے سوئیوں میں فاطمہ کو مانا ہے, فاطمہ فاطمہ ہے, لہٰذا ہم بھی چاہتے ہیں ہمارا بھی کچھ مرتبہ لوگوں کو پتا چلے. کہا اچھا آپ بتاؤ کیا ہے, جاؤ محشر میں پھیل جاؤ اور جس کسی نے بھی فاطمہ کے نام پر تمہیں ایک لقمہ بھی کھلایا ہے اسے اپنے ساتھ لے لو, ایک گھٹ پانی پلایا ہو اس کو لے لو, کسی نے لباس پہنایا ہو اس کو بھی لے لو, جس نے شہزادی کے نام پر تمہاری طرف سے دفاع کیا ہو تمہارا اس کو بھی اپنے ساتھ لو, وغیرہ وغیرہ. مطلب یہاں بھی مراتب جو ہیں وہ, تو یہاں بھی یہی کہ یہ سب سے افضل ترین ہے. تو اب یہ کیا ہے, جنت میں جاؤ مگر کہہ رہے نہیں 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 ہم نہیں جائیں گے. تو خدا کہہ رہے اگر انکار بھی کریں گے تب بھی ہم ان کو داخل کریں گے. یہ وہی ہے تقریباً, میں جہاں تک میں اپنے علم سے سمجھ رہا ہوں, ممکن اور بھی سارے بہت ساری باتیں ہوں تاویل میں, اسی لیے میں آیت نہیں لایا, ورنہ کہتے کہ بھیا یہ تو کیا کہتے ہیں منمانی تفسیر جو ہے کر رہے ہیں. لیکن بہرحال تو ہے ایسی روایات بہت ساری کہ جائے, خود امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بہت ساری ہیں اور الاخر. مگر بہرحال تو پیغمبر اسلام سے جب پروردگار عالم نے فرمایا اور پھر فرمایا کہ انہی کے لیے جو ہے وہ جنت ہے, اور ان کے ان تمام چیزوں کو انکار کرنے والوں کے لیے جو ہے وہ میں نے جہنم تیار کر کے رکھی ہے. اب اس سے آگے میں بڑھوں گا تو میرے لیے بھی مشکل ہے, چونکہ 6:20 ہو گیا, 6:15 پہ ختم ہونا تھا. روایت کے ابتدائی حصہ جو ہے وہ میں نے بیان کر دیا, اس کے بعد بس یوں سمجھ لیجئے, صرف اس کے لیے میں آباد آپ کو کر دوں کہ سارے زمانے کے پورے حالات آج جو آپ پڑھ رہے ہیں, آج یوں ہو گیا, آج یہ ہو گیا, آج یہ میزائل مار دی گئی, آج جو اتنے لوگ قتل ہو گئے, آج اس طرح سے بھوک مری ہے, آج اس طرح سے جو اٹیک ہو رہا ہے, آج اس طرح لوگ سوچ رہے ہیں, یہ سب باتیں آج ہمیں پتہ چل رہی ہیں. لیکن در حقیقت ان روایات میں اہل بیت نے پہلے 1400 سال پہلے یہ سب ہم کو بتا دیا ہے ایسا ہوگا, اور جب ایسا ہوگا تو ان حالات میں تمہیں کیسے رہنا ہے, اس کا سمادھان کہیے یا اس کا جو ہے وہ حل کہیے, اس کا سولوشن کہیے, یہ سب اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نے بالکل تیار کر کے, میں نے کہا نا لانچ کرنے کی ضرورت نہیں, یہ لانچر پہ وہ لانچ ہے, ہمیں خالی بٹن دبانا, بٹن حالات زمانہ کا جائزہ لینا, اس کی معلومات فراہم کرنا, اس کی جانکاری رکھنا, یہی وہ بٹن ہے, تاکہ اس کے لحاظ سے ہم بٹن پہ انگلی رکھیں. ہاں ورنہ کہیں ایکشن کے بدلے ری ایکشن نہ ہو جائے, یہ بھی بات ہے. لہذا اب خداوند عالم سے صرف اتنی دعا ہے کہ پروردگار ہم جس زمانے میں اور جس دور میں زندگی گزار رہے ہیں, پروردگار بڑا پراشوب ہے, بڑا ظالم زمانہ ہو چکا ہے, ظالم بڑی منمانی کیے جا رہے ہیں, کوئی کسی سے رک نہیں رہا ہے, کوئی کسی کی سن نہیں رہا ہے. پروردگار ان حالات میں تمام مومنین اور مسلمین کے ایمان کو سلامت رکھ, جہاں کہیں بھی مومنین آباد ہیں ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا فرما,
جو بیمار ان کو شفائے کامل و عاجل عنایت فرما. اور پروردگار ان حالات ناگفتہ بہ میں جس طرح سے مومنین و مسلمین زندگیاں گزار رہے ہیں پروردگار ان کی حفاظت فرما, ان کی مدد فرما, اور جو ان خراب حالات کے باوجود دشمنوں سے جنگ کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں پروردگار ان کو ہمت اور حوصلہ عنایت فرما, ان کی حفاظت فرما, ان کی نصرت اور مدد فرما, اور مومنین کے لیے مسلمین کے لیے کامیابی و کامرانی عنایت فرما. اور پروردگار ان تمام کامیابیوں کا سر چشمہ تیری حجت آخر اور ہمارے آخری امام کا جلد سے جلد ظہور فرما, ہم سب کو امام کے ناصر مددگار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد واله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم.